अभी हम लोग पहुंच गए कौन सा टॉप, पत्नी टॉप। और यहाँ मौसम तो यार लेफ्ट साइड में देखते रहना, लेफ्ट साइड में देखते रहना क्योंकि यहाँ बिजली चमक रही है यार। देख लिया हमने। और यार आगे स्पीड होगा शायद बारिश की संभावना है यहाँ दिखाई दे रही है मेरे को। देखो यहाँ मौसम चेंज होता है और ऊपर से यहाँ हवा ठंडी ठंडी। ओह माय गॉड, अच्छा लग रहा है यार। ऐसे मारे हैं तो कहाँ जाएंगे, इसलिए हम लोग ठंडी से बचते कि हमने क्या लिया खरा ना यार। आज पर ऐसा लग रहा था कोई हैरी पॉटर के वो जो आया था ना मूवी के जंगलों में आ चुका हूँ। इतने बड़े बड़े पेड़ हैं वहाँ पर, तो यार रास्ता भी बहुत खराब है। हाँ एप्पल टिपर वहाँ चल शेर दिखा शेर।